Good morning, all of you. Today we are going to start with a new chapter. The name of the chapter is Electrical Energy and the Power. So what we have to do, we have to discuss about this chapter. Now, what is electrical energy? If we talk about the electrical energy, so what do you mean by electrical energy? So you are having a simple formula that V equals to W upon Q. ये वाला फॉर्मूला बेटा आपने पढ़ा है, वी हैव स्टडीड, वेयर वी वी क्या है आपका पोटेंशियल डिफरेंस है, क्यू क्या है, क्यू इज द चार्ज एंड डब्ल्यू इज द वर्क डन वी कैन से. बट व्हेन वी टॉक अबाउट द एनर्जी, सो दिस डब्ल्यू इज स्टोर्ड इन द बॉडी इन अ फॉर्म ऑफ अ इलेक्ट्रिकल एनर्जी. सो फ्रॉम हियर वी कैन सी कि दैट डब्ल्यू इक्वल्स टू वी क्यू, और वी कैन से के इन प्लेस ऑफ डब्ल्यू वी कैन राइट यू equals to V Q. So electrical energy means के W equals to V Q. We are having another relation, or we can change this relation in another mathematical way. So in place of this Q, I am writing I T. Okay, so we get U equals to V I T, and in place of V, we can write IR. So another formula we can get, so IR, so we get I square RT also, so 1, 2, and 3. Okay, in place of I we can write V square upon R square RT, so RR get cancelled, we get V square R T. So from here we can say K energy equals to, first formula is VQ, second formula is VIT, third formula is I square RT, and fourth one is V square T upon R. So this is the way we can say to express the energy in a mathematical form. So what is electrical energy? Electrical energy is nothing but it is a electrical work which is stored in the conductor in the form of energy. So these are the mathematical expression for the energy. Now from here, if we talk about the power, so we know that power equals to W upon Q, we can say. So by putting these different values of W, we can achieve another mathematical expression for this power. So when we put W equals to VQ, this is T, huh? When we put W equals to VQ, so we get VQ upon T. When we put W equals to VIT, then we get TT gets cancelled, we get VI. When we put W equals to I square RT, so TT get cancelled, we get I square R. And when we put W equals to V square T by R, so V square T by R, or T get cancelled, so we get V square R. So for the power, again 1, 2, 3, 4 mathematical expression we are having. So first one is W equals to VQ upon T. Second one is VI, third one is I square R, fourth one is V square upon R. So these are the mathematical expression for the power. So in this way we can change or we can achieve different mathematical expression for work and power. So power is nothing but it is the rate of doing work. By putting a different values of this electrical work, ये क्या है, electrical work है, और we can say the electrical energy we are having by putting the different values of this W, we are getting these 1, 2, 3, 4, 5 mathematical expression for the power. Now when we talk about the units of power, so we know that SI unit of power is what? Power is measured in what? And 1000 watt equals to 1 kilo
वॉट, ओके 1000 वॉट किसके बराबर है, 1 किलो वॉट के बराबर है। एंड ऑल्सो वी हैव हॉर्स पावर, 746 वॉट इक्वल्स टू 1 हॉर्स पावर। अनदर फॉर्मूला वी आर हैविंग, इफ 10 की पावर 6 वॉट इक्वल्स टू 1 मेगावॉट एंड 10 की पावर 9 वॉट इक्वल्स टू 1 गीगावॉट। सो दीज आर द डिफरेंट यूनिट्स इन विच वी कैन मेजर द पावर एंड दीज आर व्हाट, दीज आर द कमर्शियल यूनिट ऑफ मेजरिंग द पावर। ये सारे के सारे क्या है, दीज आर द कमर्शियल यूनिट, ये सब के सब कमर्शियल यूनिट्स हैं किसके, पावर के, ओके दीज आर द कमर्शियल यूनिट। नाउ इफ यू वॉन्ट टू मेजर द इलेक्ट्रिकल एनर्जी, इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मेजर करना है कमर्शियली, यहां पर हम लोग क्या कर रहे हैं, वी नो वी इट इज सिंपल के हम लोग ऐसा यूनिट्स में उसको मेजर कर रहे हैं, बट अगर उसको कमर्शियल यूनिट मुझे अचीव करना हो, इलेक्ट्रिकल एनर्जी मीन्स के द एनर्जी विच वी आर यूजिंग एट होम क्या है, वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी है। और इस इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मेजर करने के लिए वी नो के एक इलेक्ट्रिकल मीटर लगा होता है, सो दैट इलेक्ट्रिकल मीटर हेल्प अस टू मेजर द इलेक्ट्रिकल एनर्जी, और वो व्हाटएवर द रीडिंग्स इन दैट अकॉर्डिंग टू हमारा जो कॉस्ट है उसकी, द एनर्जी विच वी आर यूजिंग द कॉस्ट वी आर पेइंग फॉर इट। नाउ वट आर द कमर्शियल यूनिट फॉर मेजरिंग द एनर्जी, वी नो के दैट पावर इक्वल्स टू, पावर के लिए फॉर्मूला क्या है, पी इक्वल्स टू डब्ल्यू, डब्ल्यू अपॉन टी है, सो फ्रॉम हियर वी कैन से डब्ल्यू इक्वल्स टू पी टी, ओके डब्ल्यू इक्वल्स टू पी टी। पावर अगर किसमें है, वॉट में है, ऐसा ही की मैं बात करूं तो वॉट सेकेंड्स, ओके वॉट सेकेंड्स आपका यूनिट आ जाएगा। अगर पावर को, अगर पावर को मैं ले रहा हूं किसमें, इफ आई एम टेकिंग दिस पावर इन किलोवाट, सो दैट मींस 1000 वॉट, ओके 1000 वॉट्स, और उसको कन्वर्ट कर देते हैं किसको, इसको टाइम को कन्वर्ट कर देते हैं किसमें, जूल्स उसमें, सेकंड आवर्स में, तो आवर्स मींस के 60 into 60, सो वी कैन से के 36 1 2 3 4 5, सो 10 की पावर 3.6 इंटू दिस मच जूल, सो 1 किलो वॉट आवर इक्वल्स टू दिस मच जूल्स, एंड दिस इज व्हाट, दिस इज नथिंग बट दिस इज द कमर्शियल यूनिट फॉर मेजरिंग द इलेक्ट्रिकल पावर। किसमें मेजर करना है आपको, किलो वॉट आवर्स में मेजर करना है, और 1 किलो वॉट आवर किसके बराबर है, इट इज इक्वल टू 3.6 × 10 की पावर 6 जूल्स के बराबर है। ओके सो ये जो वैल्यू है, जो आपका जो मीटर है, द इलेक्ट्रिक मीटर विच वी आर हैविंग, दिस गिव्स अस इन दिस दिस वैल्यू इन यूनिट्स। अगर वो 2 यूनिट्स बोल रहा है तो दैट मीन्स 2 into this much, 3 यूनिट्स बोल रहा है तो दैट मीन्स 3 into this much, सो इट डजेंट मीन्स एनीथिंग, इट सिंपली मीन्स के जो इट इज 2 यूनिट्स मीन्स इट इज 2 किलोवाट आवर्स, 4 यूनिट्स मीन्स इट इज 4 किलोवाट आवर्स, सो इन दिस वे वी कैन कैलकुलेट द कॉस्ट। और कॉस्ट ऑफ 1 यूनिट इज गिवन टू अस, उसने कहा कि द कॉस्ट ऑफ 1 यूनिट इज 3.5, सो बाय मल्टीप्लाइंग दैट वैल्यू विद द नंबर ऑफ यूनिट्स वी कैन फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ इलेक्ट्रिक बिल विच वी आर पेइंग। अब आफ्टर दिस फ्यू मोर इम्पॉर्टेंट थिंग्स के पावर रेटिंग्स ऑफ सम कॉमन इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस। वी हैव सीन के जो आपके इलेक्ट्रिक अप्लायंसेस होते हैं उसमें इट इज रिटन देयर के 220 वोल्ट्स एंड 100 वॉट, वट डू यू मीन बाय दैट, इट सिंपली मीन्स दैट कि अगर जो आपका इलेक्ट्रिकल अप्लायंस है वो अगर 220 वोल्ट पे आप उसको ऑपरेट कर रहे हैं तो जो पावर कंजम्पशन है कितना होगा, इट इज ओनली 1 वॉट। ओके ऐसे ही कई सारे इलेक्ट्रिक बल्ब जो है 220 वोल्ट 100 वॉट 220 वोल्ट 50 वॉट, तो इट ओनली मींस कि अगर 220 वोल्ट पे आप उसको ऑपरेट करेंगे तो पावर कंजम्पशन कितना होगा, 100 वॉट होगा। ओके सो आफ्टर दिस द नेक्स्ट टॉपिक वी आर हैविंग द रेजिस्टेंस ऑफ द फिलामेंट, सो दिस टॉपिक वी विल डिस्कस इन द नेक्स्ट वीडियो। फॉर टुडे only this much, thank you very much.